अगरतला से शुरू हो रही है एक नई ऊर्जा की कहानी, स्वच्छ, सुरक्षित और स्मार्ट टेक्नोलॉजी के साथ। ये है तारेंग पावर इनोवेशन प्राइवेट लिमिटेड, आपका ट्रस्टेड इलेक्ट्रिक पार्टनर और रिन्यूएबल एनर्जी सॉल्यूशन। हमारे सर्विस में शामिल है सेफ एंड स्मार्ट हाउस वायरिंग, सोलर एनर्जी सॉल्यूशन, ऑफ ग्रिड, ऑन ग्रिड एंड हाइब्रिड, प्रोफेशनल अर्थिंग एंड सर्किट प्रोटेक्शन, फॉल्ट रेक्टिफिकेशन सर्विस और हाई क्वालिटी इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स की सप्लाई भी, साथ ही विंड एनर्जी हार्वेस्टिंग ताकि रिमोट एरियाज तक भी पहुंचे क्लीन पावर। हमारे सोच सिंपल है, सिर्फ सिस्टम इंस्टॉल नहीं, फ्यूचर बिल्ड करना भी। आज ही जुड़िए क्योंकि आपका पावर हमारे प्रायोरिटी है।